अस्सलाम वालेकुम मिसेस खान, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मिसेस खान, आज आपसे जो है कुछ नाजरीन ने ये सवाल किया है जी। जिनको सोते वक्त जो है प्रॉब्लम्स आती है जरा कि कोई आसपास होता है जो सोता है और वो खराटे लेता है। तो अच्छा। खराटों के हवाले से ये है कि आपके पास अगर कोई नुस्खा है तो बताएं, क्योंकि आपको पता है कि जो लेता है वो तो सुकून से सोता है और जो बराबर वाला है उसकी नींद हराम हो जाती है। तो उसके लिए आप जो है ना कुछ पेश करें जो है अपना नुस्खा। जी हाँ, ये तो आपने सही कहा है। खराटे जो लेते हैं उसके साथ सोने वाला तो बस मुश्किल हो जाती है, नींद हराम हो जाती है। हाँ, और जो ले रहा होता है सुकून से सोता है। नहीं देखिए, मैं तो ये समझती थी कि शायद ही मर्द हजरात लेते हैं खराटे। अच्छा। मगर औरतें भी कम नहीं लेती हैं। औरतें भी लेती हैं, हमें मुझे ये तो कि नहीं पता अक्सरियत था, कम चलो है। अच्छा हुआ आपने बताया। औरतों की अक्सरियत कम है अच्छा, और ना मर्द की ज्यादा है, मर्द हजरात की। नहीं, मर्द औरतों की अक्सरियत ज्यादा है। पता नहीं, मेरे नजदीक खराटे के मामले में। हाँ, खराटे के मामले में तो मैं अच्छा, तो वो इतना तो नहीं फिर सुनी होगी हूँ। मर्दों की हाँ, शायद। मर्दों की होगी, मैं मर्दों जितना की ज्यादा जानती हूँ। इसमें हाँ, देखा। मैं जितना जानती हूँ। तो ये खराटे के लिए ये है कि सोते वक्त आप है ना, जो खराटे लेते हैं, अगर हस्बैंड लेते हैं तो बीवी का काम है अपनी नींद सुकून से लेने के लिए और बच्चों की सुकून से नींद होने के लिए वो नाक में 2-2 ड्रॉप या 3-3 ड्रॉप सरसों के तेल के डाले, दोनों नाक में। तेल जी हाँ, दोनों नाक में डाले। हाँ जी, दोनों में। इसके अपने डाले या शौहर के? नहीं, शोहर के डाले। अच्छा, शौहर के डाले। जी, शोहर के डाले। तो वो इंशाल्लाह खराटे नहीं लेंगे, मगर ये नागा नहीं करना, 1 महीना यूज करना है। ये ना हो कि कुछ दूसरा मसला हो जाए इस तरह। नहीं, सरसों का तेल। शौहर डालने दे, नहीं डालने दे। नहीं तो अब वो तो आपका काम है ना कि इस तरीके से शोहर को अपने हाथ नाजरीन सुन लें आप। अपने हाथ में लेके इनको ये जो प्रॉब्लम है दूर करें। जी हाँ, मतलब ड्रॉप डालें। जी। हाँ, तो यानी कि इससे आप कह रहे हैं कि सरसों के खतरे 3, एक नथने में और दूसरे नथने में 3। जी। वो डालें आप, एक ड्रॉप, एक छोटी सी आता है ड्रॉप, उसमें आप डाल दें। तो ये तो रोजाना करते ना? हाँ, रोजाना करें। या कभी छोड़ेगा भी बंदा? नहीं, देखिए, नहीं छोड़े तो सही है। अगर छूट गया तो कोई मसला नहीं, मगर ये है कि आप 1 महीना यूज करें, ये शिकायत दूर हो जाएगी। नहीं सरसों का तो तेल। शौहर भी तो ज्यादा नहीं करने देगा ना, कब तक? यानी कि नहीं तो शोहर को तो ये तो सोचेगा ना कि भाई मेरी बीवी के बच्चों की नींद खराब हो रही है। अच्छा, या अगर कोई बच्चे हैं, हाँ, तो कम से कम दूसरे का ख्याल करके तो करें। अगर अपना ख्याल नहीं कर रहे हैं तो सही बात है। ये तो यानी कि ये कारामद है आप। हाँ, इंशाल्लाह। अच्छा, सही है, ठीक है। बस सरसों का तेल ये है कि 2 किस्म का आता है। आपको पंसार के पास से ले, पंसार के पास से, हकीम कौन के पास सा सरसों का तेल बोले? जो देखिए गाढ़ा आता है और वो बहुत रहती है, मगर ये कि बहुत फायदेमंद है। खाना सालन बनाए वो सेहतमंद है, नाक में डालेंगे तो सोने पे सुहागा। यानी ऐसा तो नहीं है कि वो अगर उसमें बू रहती है ज्यादा? वो तो रहती है। अच्छा, अगर उसमें बू ज्यादा है तो ऐसा ना हो ना कि उसकी नींद उड़ जाए शौहर की और जो है औरत आराम से सोए। इस वजह से खराटे नहीं लेना। नहीं, आप ये देखें, ट्राई करके देखें। इंशाल्लाह ये सही बेहतर होगा। चलो सही है नाजरीन, आप देखें ट्राई करके और एहतियात से कीजिएगा जरा। जी सही है ना? ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।